अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम एक मेडिसिन के हवाले से पढ़ेंगे जिसका खांसी के अंदर कफ के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सी ऐसी अद्वियात हैं जो डिफरेंट क्लिनिकल कंडीशंस के ऊपर अप्लाई की जाती हैं, लेकिन आज की जो मेडिसिन है ये एक से दो सिर्फ क्लिनिकल कंडीशंस हैं जिनके ऊपर इसको इस्तेमाल किया जाता है और बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। आज की मेडिसिन का नाम रियूमैक्स है। दोस्तों रियूमैक्स खुश्क खांसी के लिए बतौर पेटेंट मेडिसिन के तौर पर इस्तेमाल होती है और ख़ास तौर पर सर्द हवा चल रही हो, सर्दी की वजह से जब खांसी खुश्क खांसी स्टार्ट हो जाए तो रियूमैक्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसका मरीज़ अगर अपने जिस्म को लपेट के रखे, गर्म रहे, गर्म कमरे के अंदर रहे तो उसको खांसी के अंदर सुकून मिलता है। दोस्तों रियूमैक्स का मरीज़ सर्द हवा से बहुत जल्द मुतासर हो जाता है और हुसूसन ये सर्द हवा उसे खांसी पैदा कर देती है। दोस्तों इसके गले के अंदर इरिटेशन एक दूसरी अहम क्लिनिकल कंडीशन है। मरीज़ को गले के अंदर इरिटेशन होगी, गले के अंदर इरिटेशन होने के बाद मरीज़ को खांसी स्टार्ट हो जाती है और बड़ी सीवियर और परसिस्टेंट कफ करता है। दोस्तों अगर इसकी गले वाली जगह को छुआ जाए तो फिर भी उसे कफ स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा खांसी करने के साथ परसिस्टेंट कफ के साथ बाएं पस्तान के नीचे, बाएं ब्रेस्ट के नीचे उसको दर्द होना शुरू हो जाती है और ये दर्द भी मुश्किल दर्द रहती है। दोस्तों जब रियूमैक्स का मरीज़ सुबह उठता है तो रियूमैक्स के मरीज़ को बुरे रंग के असहाल आते हैं, यानी कि उसको अचानक से वाटरी डायरिया लेकिन बुरे रंग का आता है। दोस्तों रात को बिस्तर पर लेटने से खांसी में अफाका, गर्म कमरे के अंदर लेटने में खांसी से अफाका, लेकिन तीसरी जो बड़ी एक पेक्यूलियर सिम्टम रियूमैक्स के मरीज़ के अंदर देखने को मिलती है वो ये है कि मरीज़ जब अपने बिस्तर से हाथ बाहर निकालता है, अपने कंबल से हाथ बाहर निकालता है तो उसको जिस्म के ऊपर हारिश शुरू हो जाती है। दोस्तों तीन क्लिनिकल कंडीशंस अगर मरीज़ की आपको मिल रही हो तो यकीनन यही मेडिसिन मरीज़ की बनती है। सर्द हवा से खांसी का होना, गले के अंदर इरिटेशन होकर खांसी का होना और बिस्तर के अंदर अगर हाथ या जिस्म का कोई भी हिस्सा बाहर निकाले तो उस जगह पे हारिश होना रियूमैक्स की बहुत बड़ी सिम्टम्स है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मौसूल हो सके। शुक्रिया।